जय हिंद, जय भारत। वेलकम माई चैनल टू बैक। दोस्तों, आज मैं एक ऐसी वीडियो लेकर के आपके पास आया हूँ जो हर घर की ज़रूरत है, हर लोगों की ज़रूरत है, हर व्यक्ति की ज़रूरत है। आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा एक बहुत ही सरल और बहुत ही आसान नुस्खा, और आपके किचन से सारी चीज़ें मिल जाएगी। ये नुस्खा सैकड़ों बार आजमाया हुआ है, 100% असरदार है। गले, छाती और फेफड़ों से जमे बलगम को, कफ को निकालने का ये अचूक उपाय है, जिसे पीते ही 1 से 2 खुराक में आपको फ़ायदा महसूस होने लगेगा। अगर आप इसे 3 से 5 दिन इस हर्बल काढ़े को बनाकर पी लेंगे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ आपकी ये सर्दी, ज़ुकाम और बलगम की परेशानी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। जैसे इन्फेक्शन, गले की इन्फेक्शन, एलर्जी, खांसी, कफ, बलगम की परेशानी, बुखार, फीवर, पूरे शरीर में दर्द, सिर में भारीपन सब दूर हो जाएगा। क्योंकि एलर्जी से ही सर्दी, खांसी, ज़ुकाम और ये तमाम परेशानियाँ आती हैं। और ये वायरल फीवर हो, सर्दी हो, ज़ुकाम हो, श्वास नालियों में सूजन आ जाना, ब्रोंकाइटिस हो जाना, अस्थमा, सांस लेने में तकलीफ़, इन तमाम परेशानियों में ये कारगर है। धूल, मिट्टी, प्रदूषण, बहुत तमाम इन चीज़ों से लोगों को एलर्जी हो जाता है, और अचानक मौसम बदलते ही लोगों को सर्दी, ज़ुकाम, खांसी होना शुरू हो जाता है। इन तमाम चीज़ों में ये नुस्खा इतना कारगर है, इतना कारगर है कि आप इसे एक बार बनाकर जब पिएंगे तो आपको पता चलेगा कि ये नुस्खा मैंने क्या आपको बताया है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको बाहर से कोई सामान खरीद कर नहीं लाना है। ये एक मामूली खर्चे में वो आपके किचन में ही मौजूद है, और उसी किचन के ही आप अपनी सामग्री से, किचन के इंग्रेडिएंट से आप इस नुस्खे को बना सकते हैं। तो चलिए मैं इस नुस्खे की तरफ बढ़ता हूँ, और आप एक पेन और कॉपी ले लें और इसे नोट आउट ज़रूर करें। जी हाँ, चलते हैं। सबसे पहले आप ऐसा एक कोई पेनी लेंगे, कोई बर्तन लेंगे जिसमें चाय वगैरह बनाया जाता है, दूध गर्म किया जाता है, और उसमें 500 ml वाटर, फ्रेश वाटर यानी पानी डालेंगे। 500 ml ऐसे ऐसे 2 मग डालेंगे, ठीक है। उसके बाद आप ये 2 से 2.5 इंच अदरक का टुकड़ा, ये अदरक का टुकड़ा देख रहे हैं, इसको चाकू की मदद से इसको छील के उतार देना है, और छील के उतार करके अच्छी तरह से वॉश कर लें, धो लें, और धो करके इसको ग्रेट कर लें, या इसको इमाम दिस्ते में कूट करके, और इस पानी में इस अदरक को डाल दें, और डाल करके अच्छी तरह से इसको ओवन पर, चूल्हे पर चढ़ा दें। और जब ये पानी गर्म होने लगे, पानी जब इसमें एक बॉयल आ जाए तब अदरक डालेंगे, ठीक है। इसको ध्यान में रखेंगे, जब पानी गर्म हो जाए तब अदरक डालेंगे इसमें। उसके बाद फिर दूसरा सामग्री ये है तेज़पत्ता। तेज़पत्ता आप जानते हैं, इसको बहुत सारे ये आपके किचन में इस्तेमाल होता है। इसको 6 इतने इतने बड़े एकदम फ्रेश 6 तेज़पत्ता लेंगे, और इस तेज़पत्ते को पानी से अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे, अच्छी तरह से धो लेंगे, और इस तेज़पत्ते को टुकड़े टुकड़े कर लेंगे, पीस पीस कर लेंगे, ऐसे टुकड़े टुकड़े पीस पीस कर लेंगे ऐसे, ठीक है। छोटे छोटे टुकड़ों में इसको बना लेंगे, ऐसे देखा आपने, बिल्कुल ऐसे। और इसको भी इस पानी में डाल देंगे। उसके बाद
1 इंच दालचीनी का टुकड़ा, सिनेमन स्टिक भी इसको कहते हैं, ठीक है। ये दालचीनी का टुकड़ा 1 इंच का टुकड़ा लेंगे और उसको छोटे छोटे पीसेस करके आप इस पानी में डाल देंगे। उसके बाद आप लौंग डालेंगे। ये फूल वाला लौंग देख रहे हैं, ये फूल वाला ही होना चाहिए। इसमें लौंग डालेंगे, 3 लौंग डाल देंगे इसमें, और काली मिर्च, ब्लैक पाइपर जिसको कहते हैं, ये ब्लैक पाइपर, ठीक है। ये काली मिर्च के दाने 6 दाने, इसको भी इसमें कूट करके डाल देंगे, ठीक है। उसके बाद लास्ट में आप इसमें ग्रीन इलायची, हरी इलायची डालेंगे, ठीक है। हरी इलायची इसमें डालेंगे, 2 हरी इलायची डालेंगे। वो मैं दिखा नहीं पा रहा हूँ क्योंकि मैं इंग्रेडिएंट्स में शामिल करना भूल गया। 2 हरी इलायची आप ऐड कर लेंगे, ठीक है। और 2 चुटकी इसमें सेंधा नमक, ये देखिए सेंधा नमक, ठीक है। 2 चुटकी ऐसे, 2 चुटकी ऐसे सेंधा नमक डालेंगे। सेंधा नमक ही होना चाहिए, इसमें काला नमक या घर वाला खाने वाला नमक नहीं होना चाहिए। ये सेंधा नमक ये गले को साफ़ करता है, इन्फेक्शन को दूर करता है, गले में खराश को मिटाता है, गले के सूजन को कम करता है, बहुत ही फायदेमंद होता है। इन तमाम चीज़ों को डाल करके अच्छी तरह से इसको आग में, इसको चूल्हे पर चढ़ाएंगे और उसको धीरे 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 इसको हल्के आंच पर इससे 7 मिनट तक पकाएंगे। 5 से 7 मिनट में ये पकेगा और हल्के आंच पर ही पकाएंगे। पकते पकते ये 500 ml पानी ये 400 ml 300 ml बन जाएगा। जब ये पानी इसमें से 1/4 पानी जब इसमें से जल जाए, यानी 500 ml में से 100-150 ml पानी जब ये जल जाए और इसका कलर जब चेंज हो जाए, इस पानी का कलर गोल्डन कलर का हो जाए, फिर आप इसको छान करके इस्तेमाल में लाएंगे। जब ये रेडी हो जाएगा तो फिर ये देखने में ऐसा होगा। मैं पहले से बना के रखा हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, मैंने पहले से बना के रखा है। ये देख रहे हैं, ये सारा इसमें तेज़पत्ता भरा हुआ है, ये तेज़पत्ते इसमें भरे हुए हैं, ठीक है। आप इसको देखें और इसको इस्तेमाल करें। और ये देख लीजिए, ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपको इसको चाय छाननी की मदद से आप इसको चाय छाननी की मदद से आप इसको जो है, इसको चाय छाननी की मदद से इसको छान लेंगे, ठीक है। यही देखिए, इसको अच्छी तरह से इसको स्ट्रेन कर लेंगे। ये देखिए, ठीक है। ये बन गया, देखा आपने कितना आसान से बन गया। ये देखिए कितना बढ़िया से बन गया ये, ओके। अब इसको बड़े बूढ़े बच्चे सभी पी सकते हैं। कैसे पीना है इसको मैं बताता हूँ। एक छोटा सा कप लेंगे और इस कप में अगर बच्चों को देना है तो 1 चम्मच, बच्चों को देना हो तो फिर 1 चम्मच, ऐसे 1 चम्मच, ठीक है। ऐसे 1 चम्मच, 1 चम्मच, ठीक है, बच्चों को देना है। और इसमें आधा कप पानी डालेंगे, गर्म पानी, आधा गर्म पानी या थोड़ा सा शहद मिलाकर बच्चे को सुबह और शाम दोनों टाइम में उसको पिलाएंगे। और अगर बड़ों को देना है तो ऐसे 4 से 5 चम्मच, ऐसे 4 से 5 चम्मच आप देंगे। और इसमें 1 चम्मच शहद डाल देंगे और इसमें गर्म पानी, इसमें 1 कप गर्म पानी भी डाल देंगे। डाल करके सुबह खाली पेट दें और शाम को एक बार दें, दोनों वक्त दें। और दवा पीने के बाद आधा घंटा तक कुछ खाएं पिए नहीं, क्योंकि दवा खाने से अपने शरीर में जब जाता है तो कोई ना कोई ये काम करता है। दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें और किसी भी तरह का ठंडी चीज़ों से परहेज रखें। फ्रिज का पानी, कोल्ड ड्रिंक्स और कोई भी ऐसी बर्फ़ का सामान, तमाम ठंडी चीज़ों से भी आप इसके साथ में परहेज़ करेंगे
और इसको खाएंगे तो आपको पता चलेगा, आप समझ पाएंगे कि ये कितनी अच्छी दवा बनी है। और इसको बनाएं, अपने घर के तमाम सदस्यों को दें, हर किसी को पिलाएं और देखेंगे इसका फ़ायदा आपको समझ में आएगा। तो आप अपना फ़ायदा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे। कैसा लगा ये हमारा नुस्खा आप इसको ज़रूर बताएंगे। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक भी करें। और इसके बाद किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए कमेंट में लिखेंगे, फिर मैं उस टॉपिक पे वीडियो बनाऊंगा। जय हिंद, जय भारत।